सबसे पहले हम लोग एसएमडी मशीन का हिट 360 डीजी और एयर 35 पर सेट कर लेंगे। उसके बाद डिस्प्ले कनेक्टर पर कोई भी फ्लैक्स पेस्ट लगा ले। हम लोग मैकेनिक का यूवी 599 फ्लक्स पेस्ट यूज करते हैं। आप लोग कोई भी फ्लक्स पेस्ट यूज कर सकते हैं। और एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि मदरबोर्ड को हमेशा पीसीबी स्टैंड पर ही रखकर काम करे। अच्छे से हिट होने के बाद कनेक्टर को आराम से बोर्ड से अलग कर ले, नहीं तो बोर्ड का प्रिंट निकलने का चांस रहता है। फिर आईपी से साफ कर ले। और साफ करने के बाद थोड़ा सा फ्लक्स पेस्ट लगा के डिसोल्डर वायर से साफ कर लेंगे। फिर पीपीडी फ्लक्स पेस्ट या सोल्डरिंग वायर के मदद से रीबॉल करने के बाद अच्छे से साफ करके न्यू कनेक्टर को एसएमडी मशीन की मदद से लगाएंगे। ध्यान रखें कि हिट 350 और एयर 30 से ज्यादा ना हो, नहीं तो कनेक्ट खराब होने का चांस रहता है। और एसएमडी को एक जगह से दूसरी जगह पर हिलाते रहना है, इससे कनेक्टर अच्छे तरह से फिट हो जाए। देखिए दोस्तों, हमारा कनेक्टर बहुत ही अच्छे तरीके से लग गया है।